हेलो एंड वेलकम टू आवर चैनल बात पते की। मैं हूं दीपा और आज हम एक ह्यूमिडिफायर की अनबॉक्सिंग करेंगे जो है डर्मा ह्यूमिडिफायर। तो ये है डर्मा ह्यूमिडिफायर और इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छे से आई थी। ये मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया है और ये मुझे टाइम पे डिलीवर हो गया था घर पे। इसमें यहाँ पे एक हैंडल होता है, इस हैंडल से आप इसे इस तरह से निकाल सकते हैं और इसके साथ ये बुकलेट आई थी जिसमें इसकी सारी इंस्ट्रक्शंस बता रखी है। तो ये है डर्मा ह्यूमिडिफायर और ये बहुत ही सिंपल और एलिगेंट लगा मुझे। इसका जो पूरा कलर है वाइट कलर का है ये, और जो टॉप पार्ट है ये ब्राउनिश कलर का है। इसे आप अपने किसी भी घर के कॉर्नर में रख सकते हो और इस पे यहाँ पे एक हैंडल है इस तरह से, इससे आप इसे होल्ड कर सकते हो और इसके ऊपर ये जो नॉब है यहाँ से जो है वाटर वेपर्स निकलते हैं और ये 360 डिग्री पे रोटेट होता है। जिस डायरेक्शन में आपको वेपर्स चाहिए आप उसे उस डायरेक्शन में कर सकते हैं। और ये है वाटर लेवल, जहाँ से आपको वाटर लेवल दिख जाता है कि कितना पानी है इसमें। ये जो बेस पार्ट है यहाँ पे एक आपको नॉब दिख रहा होगा, इसमें रेड और ब्लू कलर की लाइट आती है। ब्लू कलर की लाइट होती है जब आपका जो वाटर लेवल है सफिशिएंट है, उसमें वाटर सफिशिएंट है, और ये आपकी ह्यूमिडिटी की वॉल्यूम को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ करने के लिए होता है। ये है ऑफ और ऑन का नॉब, और जैसे ही आप इसको इंक्रीज़ करते हो ह्यूमिडिटी का वॉल्यूम जो है इंक्रीज़ होता जाता है। और इसमें रेड लाइट तब आती है जब इसका जो वाटर लेवल है इनसफिशिएंट हो जाता है, तो एक तरह से ये इंडिकेट करता है कि आपका जो पानी का लेवल है वो कम हो गया है, तो इसमें दोबारा से रीफिल करें पानी। और वैसे ये सेफ़ है इन केस अगर आपका पानी जो है इसमें ह्यूमिडिफायर में पूरा ख़त्म हो जाता है, ये तो अपने आप ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ हो जाता है। इसके बीच में आप देख सकते हैं ये है मेटेलिक डायफ्राम। ये जो है अल्ट्रासोनिक मेटेलिक डायफ्राम है, ये एक तरह से वाइब्रेट करता है जिसके कारण जो है छोटे छोटे वेपर्स बनते हैं। और ये जो वेपर्स हैं ये एक लूप के थ्रू यहाँ से ऊपर आते हैं और यहाँ से जो है स्टीम निकलती है या वेपर्स निकलते हैं। अब हम दिखाएंगे इसमें पानी कैसे डलेगा। ये जो है इसको इस तरह से था और अब इसको हम उल्टा करेंगे ऐसे, और ये है इसे हम ऐसे खोलेंगे और इसमें हम पानी डालेंगे। पानी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि तब भी प्रॉब्लम हो जाती है। पूरा ऊपर तक नहीं फिल करना। इसकी 5 लीटर की कैपेसिटी है। जब आप इसको उठाएंगे तो इसमें आपको पानी जो है कलेक्टेड मिलेगा। यहाँ पे इसको वापस ऐसे रख दें तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने इसका स्विच ऑन किया वहाँ से, तो इसमें जो है ब्लू लाइट ऑन हो गई और ये जो है इसकी जो वेपर्स आ रही है बहुत ही कूल है। ये बिल्कुल भी गर्म नहीं है, बहुत ही सेफ है। और इसके अंदर जो बहुत ही माइक्रो ड्रॉपलेट्स हैं, ये बहुत ही छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स होते हैं। ये आपकी स्किन के अंदर पेनिट्रेट कर जाते हैं और आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करते हैं। इवन आपके जो घरों में ग्रीन प्लांट्स होते हैं उन्हें भी ये मॉइस्चराइज करते हैं। तो जब ड्राई मौसम होता है, बहुत ही सूखी गर्मी होती है, तो उस टाइम पे ये ह्यूमिडिफायर बहुत ही यूज़फुल है। साथ साथ अगर सर्दियों की बात करें तो सर्दियों में भी ये बहुत काम का है। और कई लोगों को बहुत ही ड्राइनेस से नोज़ में ब्लीडिंग होने लगती है, या जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है हमारी वो भी बहुत ड्राई हो जाती है। चैप्ड लिप्स हो जाना, या कई लोगों को ब्लडी नोज़ की प्रॉब्लम हो जाती है। और गर्मियों के टाइम में जब भी हम एसी यूज़ करते हैं तो एसी का एक मेजर डिसएडवांटेज ये है कि उसमें जो है बहुत ज़्यादा एकदम पूरी मॉइस्चर रिमूव कर देता है, तो उससे हमारी जो स्किन बहुत ही ड्राई हो जाती है, ईची हो जाती है और स्केली हो जाती है। कई लोगों को इससे बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है। तो ये जो ह्यूमिडिफायर है ये आपके पूरे रूम में ह्यूमिडिटी को मेंटेन करेगा और जितनी भी ड्राइनेस से प्रॉब्लम होती है वो आपको नहीं होएगी। बहुत ही सेफ़ है ये प्रोडक्ट। और अगर इसकी साउंड की बात करें तो इसमें बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रही।
कुछ भी वाइब्रेशन या कोई भी साउंड फील नहीं हो रही। इसमें आप कोई भी एसेंशियल ऑयल या फ्रेग्रेंस की कुछ ड्रॉप्स डाल सकते हैं जो आपके पूरे घर को एनलाइटन कर देती है। और साथ साथ इसके अंदर जो कार्बन फिल्टर लगा होता है वो आपके पूरे जो एयर है उसको प्यूरिफाई करता है, उसमें जो बैड ऑर्डर है उसको रिमूव करता है, और इससे आपके पूरे घर में बहुत ही स्वीट और फ्रेश एयर आपको फील होगी। अगर आप ये डमा ह्यूमिडिफायर खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको इसका लिंक है वो अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। मैंने इसे अमेजन से ख़रीदा है और ये मुझे डिस्काउंट पे मिल गया था। तो आप चाहें तो उसके उस लिंक के थ्रू आप इस प्रोडक्ट को परचेज़ कर सकते हैं। आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, तो इसे लाइक ज़रूर करें और इसे शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको पहले से ही मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ड, बी हैप्पी एंड बाय बाय।